एक आम इंसान नींद में 1 घंटे में 40 मिनट तक आपस में दांत रगड़ सकता है। अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। आज की हम वीडियो में बात करेंगे दांत पीसने की बीमारी यानी टीथ ग्राइंडिंग। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे इसकी वजूहात की, अलामात की और इसके इलाज की, और दांत पीसने के नुकसानात की। दांतों के क्या नुकसान होता है इस पर बात करेंगे। ये सब कुछ होगा इस वीडियो में। इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकॉन के बटन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो आपको वक्त पर मिल सके। एक आम इंसान जब आपस में दांतों को रगड़ता है तो 1 मुरब्बा इंच पर 90 किलो का प्रेशर पड़ता है, जबकि आमतौर पर खाना चबाने का प्रेशर जो होता है दांतों पर वो 9 किलो का होता है। एक आम आदमी नींद के दौरान 1 घंटे में 40 मिनट तक अपने दांतों को आपस में रगड़ सकता है। रगड़ने की वजह से दांतों में क्रैक्स पड़ सकते हैं या फिर दांत जो होते हैं वो जड़ से टूट भी सकते हैं, जिसके नतीजे में रूट कनाल, इम्प्लांट या फिर मसनूई दांत भी लगाए जाते हैं। इसके साथ साथ सर दर्द की प्रॉब्लम होती है और इस बीमारी में जबड़े डैमेज हो जाते हैं। दांत पीसने की चंद एक मेन वजूहात हैं, यानी जहनी उलझन, दबी हुई ख्वाहिशात, पेट में कीड़ों का होना और रोज़मर्रा की टेंशन या परेशानियाँ। इन सब परेशानियों का या टेंशनों का इजहार जो होता है वो गैर इरादी तौर पर दांतों को पीसने के साथ किया जाता है। दांत पीसने की वजह को तलाश किया जाए। ये बहुत ज़रूरी है कि बच्चे के पेट में कीड़े तो नहीं, या बच्चे को कहीं पे कोई तंग तो नहीं कर रहा, या बच्चे की कोई ऐसी ख्वाहिश है जो दब गई है। इन वजूहात का पता चलाना बहुत ज़रूरी है। अगर आप खुद या आपके बच्चे दांत पीसते हैं तो आपको चाहिए कि आप स्ट्रेस को ख़त्म करें, अपना लाइफस्टाइल चेंज करें और रात को सोने से पहले ब्रश ज़रूर करें और अल्कोहल वगैरह का इस्तेमाल बिल्कुल तर्क कर दें। रात के खाने के बाद ब्रश ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि रोटी, गोश्त और प्याज वगैरह के टुकड़े जो होते हैं वो मुंह के फंस जाते हैं, दांतों में फंस जाते हैं, जिसकी वजह से, क्योंकि उनसे स्मेल भी होती है तो वो मुंह में रह जाते हैं, जिसकी वजह से रात को खराटे भी ज़्यादा आते हैं और उसकी वजह से टीथ ग्राइंडिंग भी होती है। ट्रीटमेंट में आप सुबह शाम ब्रश कर सकते हैं अच्छे तरीके से। ख़ास तौर पर रात को सोने से पहले ब्रश ज़रूर करना चाहिए। और अगर आपके मुंह में छाले हैं या अल्सर वगैरह है तो उसको ठीक करवाना चाहिए। और अगर आपको दांत मिसिंग हैं या आपको तंबाकू खाने की आदत है, और अगर आपको स्ट्रेस या एंजाइटी है तो आप डॉक्टर से मशवरा करके उसके लिए मेडिकेशन ले सकते हैं, दवाई ले सकते हैं। इसके अलावा डॉक्टर आपको टूथ गार्ड का भी मशवरा दे सकता है। ये बच्चों को भी लगता है और बड़ों को भी लगता है। इससे टीथ ग्राइंडिंग रुकती तो नहीं है, लेकिन इससे थोड़ा सा महफूज हो जाते हैं। दांत जो है वो घिसते नहीं हैं और महफूज हो जाते हैं और दांतों में क्रैक्स नहीं आते। घरेलू इलाज या देसी इलाज, सौंफ को बारीक पीस लीजिए और इसको शहद के साथ मिक्स कर लीजिए। इसको करके सौंफ के साथ खा लीजिए और इसको रात को भी मुंह में डाल के हल्का हल्का चबा सकते हैं, लेकिन सोने से पहले आप कुली कर लें और अच्छे से ब्रश करके फिर सोइएगा। बच्चों को ब्रश करवा के अच्छे से करवट पर लटा के सुला दीजिए। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। उम्मीद है मेरी वीडियो से कुछ ना कुछ फ़ायदा आपको ज़रूर होगा। और अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो वीडियो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और अपनी कीमती राय का इज़हार कमेंट्स में ज़रूर कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।